गुड मॉर्निंग स्ट्रीम्स, आई एम प्रकाश सर एंड दिस इज द सेकेंड वीडियो ऑफ दिस टॉपिक डिग्री ऑफ कंपैरिजन. इन फर्स्ट वीडियो वी हैव लर्नड अबाउट द डिग्रीज, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिग्रीज, हाउ वी शुड अंडरस्टैंड दैट व्हेन वन डिग्री इज इन दिस फॉर्म एंड व्हेन वी विल यूज अदर फॉर्म ऑफ द डिग्री. Right. Now, in this part, we will learn how to change the forms of adjectives in different degrees, or you can say that what are the forms and what are, is there any rule to change it? So we will learn these things, right? So start with the forming of superlative of. फॉर्मिंग ऑफ सुपरलेटिव एंड कंपैरेटिव डिग्री. सुपरलेटिव एंड कंपैरेटिव डिग्री, फॉर्मिंग ऑफ सुपरलेटिव एंड कंपैरेटिव डिग्री. कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री को फॉर्म कैसे करेंगे, राइट? सो स्टार्ट. फर्स्ट थिंग, we know that every word has its syllable. So if a word, if an adjective, a word, or you can say that an adjective, if an adjective is of one syllable, to kya kehte hain isme, most of the time if the adjective is if the adjective have only one syllable, right? We use er or est to make it positive and comparative and superlative degree from positive, right? So you can say that the adjectives of one or two syllables form comparative by adding er and superlative by adding est. Superlative, est जोड़ने से superlative और er जोड़ने से कंपेरेटिव से बनाते हैं. जिस एग्जाम्पल एक दो एग्जाम्पल देख लू, जैसे जैसे कहते हैं स्मॉल एक वर्ड है. स्मॉल क्या कहते हैं इसमें, एस एम ए डबल एल ई आर, स्मॉलर ई आर लगा दिया, और एस एम ए डबल एल ई एस टी, स्मॉलेस्ट ई एस टी लगा दिया. सो दिस इज पॉजिटिव, comparative and superlative form of the small, the word, the adjective small, right? Is that all of you? They say, loud, जोर से, louder, er, and loudest, loudest. ERS, positive, comparative or superlative, EREST. So if a word or if an adjective is made of one or two syllable, so most of the time we use ER to make it comparative and EST to make it superlative, right? Another thing, next is if I'll say, if
if a positive adjective for adjective which is positive, so if a positive adjective ends with e, right, ends with e, so we use only r or st. So see, er में e अगर last word और last letter अगर होता है किसी भी adjective का, तो हम क्या करते हैं, सिर्फ r लगाते हैं, और est के बदले सिर्फ st लगाते हैं, right? So इस तरह से कह सकते हैं, double नहीं करते हैं, तो कह सकते हैं क्या कि if if the positive adjective का positive form, if the positive ends with e, अगर e से समाप्त होता है तो क्या करते हैं, use only r and st to change its form, right? So जैसे एक वर्ड होता है wise, जैसे wise, so क्या है, wise लास्ट है, क्या होगा, wise ऑलरेडी है तो r wise है, और wise तो ऑलरेडी है और st, so इसमें r और इसमें st लगाने से कॉम्परेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनेगा, राइट? इस तरह से जैसे मतलब एक ब्रेव ले लूँ, ब्रेव brave, ब्रेव er लास्ट है, क्या होगा, brave और r लगाया था सिर्फ, और फिर brave है और st लगा है, वे बेस्ट, सो er के बदले सिर्फ r, अगर e लास्ट वर्ड लास्ट लेटर है, तो अगर पॉजिटिव डिग्री में लास्ट लेटर e है तो कॉम्परेटिव बनाने के लिए सिर्फ r, और सुपरलेटिव बनाने के लिए सिर्फ st यूज करते हैं, राइट? While making a word or changing a word, an adjective from positive to comparative or superlative, sometimes you observe that last letter of the word, a positive, is doubled. So what is and how we will understand and when we how we can say that this word should be this in this word the last letter should be doubled or sometimes it not. So what is the theory before that in it? So you can say that देखो कि positive, if positive ends, अगर positive समाप्त होता है, किससे समाप्त होता है, एक consonant से, if write it, so कहते हैं क्या कि if the positive ends, the positive ends in one consonant, अगर ये एक कॉन्सोनेंट से समाप्त होता है, क्या था, एक कॉन्सोनेंट से, डबल से नहीं, एक सिंगल कॉन्सोनेंट से समाप्त होता है, और क्या होता है, ये कॉन्सोनेंट एक वॉवेल को, इसको फॉलो करता है, वॉवेल, एंड द कॉन्सोनेंट इज preceded by a vowel. A vowel. तो क्या होगा, अगर ये वॉवल के द्वारा प्रसीड किया था, जो इस पहले आ रहा हो, तो क्या होगा कि द कॉन्सोनेंट तो इसको इज डबल्ड, इज कॉन्सोनेंट इज डबल्ड, इसको क्या आते हैं, डबल करते हैं, राइट? डबल करते हैं कब, व्हेन ई आर एंड
EST जब ER और EST को हम ऐड करते हैं उस समय क्या करते हैं, इस कॉन्सोनेंट को लास्ट कॉन्सोनेंट से डबल कर देते हैं। जैसे अब देख लो कैसे क्या होता है, जैसे एक वो एक लेटर है फैट, तो क्या करते हैं फैट भी करते हैं FATER, सो फैट टी इज कॉन्सोनेंट इज फॉलोड बाय ए, सो द टी FATT, तो टी इज डबल्ड, राइट टी इज डबल्ड है, तो क्या होगा फिर FATEST, EST से पहले डबल टी। सो देयर वी सी दैट दिस लास्ट कॉन्सोनेंट इज डबल्ड इफ इट इज फॉलोड बाय अ कॉन्सोनेंट, फॉलोड बाय अ वॉवल, राइट। जैसे एक और थिल ले लो, जैसे थिल ले लो, THIN INN क्या होता है THINNER डबल एन, और THINNEST डबल एन, थिनर थिनेस्ट, राइट। तो यहाँ पर क्या हो गया कि हमने इसे देखा कि एक लेटर जो लास्ट लेटर कॉन्सोनेंट उससे पहले फॉलो कर किया जाता है वॉवल के द्वारा, उससे पहले लेटर वॉवल आ रहा है तो हम क्या करते हैं उसे हम डबल करते हैं उस कॉन्सोनेंट को। और यह इस तरह से हम यह कह सकते हैं कि जब कभी भी इस तरह की सिचुएशन होगी किसी भी एडजेक्टिव का लास्ट लेटर डब्ल्यू लास्ट लेटर कॉन्सोनेंट होगा और उसके पहले वॉवेल आ रहा होगा तब हम उसे क्या करेंगे लास्ट कॉन्सोनेंट को डबल कर देंगे, राइट। और डबल करने के बाद उसे हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा एक और सिचुएशन होती है, एक और सिचुएशन तो क्या होता है वो कि हम देखते हैं कि वाई का कमाल होता है, सो लास्ट लेटर इफ लास्ट लेटर इज वाई ऑफ अ वॉवेल ऑफ एन एडजेक्टिव एंड दिस वाई इज फॉलोड बाय एंड दिस वाई इज फॉलोड बाय अ कॉन्सोनेंट, राइट। लिख लेते हैं क्या कि एक एक वॉवेल एक लेटर एक एडजेक्टिव जिसका लास्ट लेटर वाई है और वह वाई किसी कॉन्सोनेंट के द्वारा फॉलो किया जा रहा है, मतलब उससे पहले जो आ रहा है वो क्या हो रहा है एक कॉन्सोनेंट आ रहा है, तो इस कंडीशन में क्या करेंगे वाई को चेंज कर देंगे आई में, राइट। जैसे कह सकते हैं कि इफ इफ द पॉजिटिव पॉजिटिव एंड्स इन वाई एंड द वाई इज एंड द वाई इज प्रिसीडेड बाय कंसोनेंट, कंसोनेंट अगर वो कहते हैं कंसोनेंट से क्या होता है क्या होता है तो क्या करेंगे द वाई इज चेंज्ड और रिप्लेस्ड चेंज्ड इनटू आर, वाई किसे बदलेंगे आई में बदलेंगे इनटू आर, व्हेन कब जबकि ER एंड EST आर एडेड, जब ER EST लगा रहे होंगे उस समय Y को I में चेंज कर रहे, कंडीशन क्या होगा कि वह Y किसी उस Y से पहले ठीक पहले कोई कॉन्सोनेंट आ रहा हो, ठीक है, राइट। लो एग्जांपल ले लो, जैसे कहते हैं कि हैप्पी वाई लास्ट, क्या करेंगे HAPP वाई को आई में और ER, फिर HAPP आई वाई को आई में और EST, तो आई में चेंज किया वाई को आई में चेंज किया और ER लगा दिया EST लगा दिया, राइट। हेवी वाई लास्ट उससे पहले कंसोनेंट हैवी, तो फिर HEAVIER और HEAVIEST, तो फिर आई वाई को आई में चेंज किया और ER लगा दिया और EST लगा दिया, राइट।
इस तरह से हम कह सकते हैं क्या कि अगर कोई ऐसा एडजेक्टिव आ रहा है जो एडजेक्टिव की इससे जिस एडजेक्टिव का लास्ट लेटर वाई हो और वह किसी कॉन्सोनेंट के द्वारा उससे पहले आ रहा हो, फॉलो किया जा रहा हो, तब वो कहला उसको चेंज करते हुए वाई को आई में चेंज करते हैं और फिर उसे ई आर एस टी ऐड करते हैं उसे कॉम्परेटिव और सुपरलेटिव बनाने के लिए, राइट।